हेलो वेलकम दोस्तों। मेक इंजीनियर्स में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है गणेश चौहान और आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आया। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे सीएनसी मशीन के प्रोग्राम के बारे में। पहले वीडियो में हमने ये डिस्कस किया था, जो सीएनसी मशीन का ऑपरेशन था वो मिलिंग ऑपरेशन था, और इसमें हम लोग ये बात करेंगे टर्निंग ऑपरेशन के बारे में बात करेंगे। अभी हमारे पास एक क्वेश्चन दिया है, क्या है, राइट अ पार्ट प्रोग्राम फॉर अ फिनिश फोर्ज कंपोनेंट, एज्यूम द डाटा, 400 आरपीएम दिया है स्पीड हमको, और फीड जो दिया है 0.3 mm पर रिवॉल्यूशन दिया है। अभी हमारे पास ये एक डायग्राम है, ये डायग्राम एक्सप्लेन कर लेते हैं। ये क्या है, लेथ मशीन का चक है। वो चक में हमने ये जॉब 100 mm डायमीटर जो थ्रू आउट था उसको फिक्स किया था इनिशियली, और उसको ये शेप का डायमेंशन देना है। इसके लिए हमें प्रोग्रामिंग लिखनी है। तो अभी इनिशियली क्या करते हैं, समझ लेते हैं कि इसका जो कोऑर्डिनेट सिस्टम है वो समझ लेते हैं। अभी हमने पहले वाले वीडियो में बात किया था, उसमें जो एक्सिस था, यहाँ पे एक्स एक्सिस था और यहाँ पे वाई एक्सिस था। बट इन केस ऑफ टर्निंग ऑपरेशन ये जो एक्सिस है, ये एक्सिस जेड रहता है और ये एक्सिस एक्स होता है। ये जो डायरेक्शन है वो जेड है और ये जो डायरेक्शन है वो एक्स डायरेक्शन है। तो ये हो गया ऑब्जेक्ट के बारे में। अभी हम लोग देखते हैं प्रोग्राम कैसे करते हैं उस पर। तो हमारा जो ये पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट है उसके लिए हमें प्रोग्राम बनाने का है। अभी ये प्रोग्राम है, ये पूरा प्रोग्राम है, उसमें ये मेरा प्रोग्राम नेम है, क्या है, P001। ये मैंने प्रोग्राम को नेम कर दिया, आप कोई भी नेम कर सकते हो उसको। अभी ये जो है मेरा नंबर ऑफ ब्लॉक्स है, 13 ब्लॉक्स है टोटल। पूरे 13 ब्लॉक्स में पूरा मेरा ऑब्जेक्ट कंप्लीट हो रहा है, जो ऑपरेशन है पूरा कंप्लीट हो रहा है। अभी क्या है, उसमें पहला प्रोग्राम क्या है, G90 मतलब हम लोग जो यहाँ पे कोऑर्डिनेट सिस्टम यूज करने वाले हैं वो कौन सा है, एब्सोल्यूट सिस्टम है। उसके बाद में G18 क्या है, वो Z और X प्लेन के लिए G18 कोड यूज करते हैं। ये जो प्लेन सिलेक्शन है वो G18 है और उसमें X और Z प्लेन सिलेक्शन किया है हमने। उसके बाद में G95 मतलब जो हम लोग इसमें ये जो ऑब्जेक्ट को फीड देने वाले हैं वो फीड क्या है, mm पर रिवॉल्यूशन में रहेगा। उसके बाद में G71, यहाँ पे जो पूरा ऑब्जेक्ट का डायमेंशन जो है ना, वो डायमेंशन किस में दिए है, हम लोग ने mm में दिए है, मीटर में दिए। तो इसके लिए ये जो है मैट्रिक्स सिलेक्शन हो गया। तो अभी हमारा नेक्स्ट ब्लॉक है, उसमें क्या है, सेकंड ब्लॉक है M06 T0101। ये M06 है, टूल चेंजिंग का कोड है, और उसमें टूल कौन सा सिलेक्ट किया है, 01 नंबर का टूल सिलेक्ट किया है। अभी नेक्स्ट है N03, थर्ड ब्लॉक है, उसमें क्या है, G28 है, X0 Z0 G28 U0 W0। अब ये दोनों में से कोई भी लिख सकते हैं। ये क्या करता है, G28 मतलब अपना जो रेफरेंस पॉइंट रहता है, रेफरेंस पॉइंट सिलेक्शन करता है G28। रेफरेंस पॉइंट कौन सा सिलेक्ट किया हम लोगों ने, ये जो है अपना 00 X0 और Z0, ये हमारा रेफरेंस पॉइंट सिलेक्ट कर लिया। फिर उसके बाद में नेक्स्ट ब्लॉक आता है G00 X110 और Z0। अभी ये यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे ये जो 100 mm का डायमीटर था और यहाँ से मैंने +10 लिया है। मतलब क्यों, ये जो मेरा इनिशियली टूल यहाँ था उसको मैं यहाँ पे लेके आया, रैपिड पोजिशनिंग किया G00 से, वो टूल यहाँ पे आ गया 110 पे और Z 0 पे। ये जो Z का डायरेक्शन है, Z मेरा 0 है। तो अभी हमारा नेक्स्ट ब्लॉक है N05, फिफ्थ नंबर का ब्लॉक है। उसमें क्या है, G97 S400 M03। G97 मतलब क्या है, हम लोग जो ये स्पीड देने वाले हैं वो स्पीड किस में, आरपीएम में ये डिनोट करता है। और M03 मतलब स्पिंडल चालू हो गया, स्पिंडल ऑन हो गया, ठीक है। तो उसके बाद में अभी नेक्स्ट जो अपना ब्लॉक है उसमें क्या है, G01 X0 Z0 M08 F0.35। यहाँ पे जो है ना फेसिंग ऑपरेशन हो रहा है। अभी जो मेरा टूल यहाँ से यहाँ ट्रेवल करेगा, जो पहले इनिशियली 110 पे था वो क्या है, X0 पे आएगा। तो क्या है, G01 मतलब क्या है, लीनियर कटिंग होगा, फेसिंग ऑपरेशन होगा। और Z0 और M08 मतलब क्या है, यहाँ पे कूलेंट चालू होगा जैसे ही कटिंग चालू होगी, और वो किस फीड से कट करेगा वो क्या है 0.35। और ये अपना फेसिंग ऑपरेशन डन हो गया यहाँ पे। अभी नेक्स्ट ब्लॉक है, नेक्स्ट ब्लॉक में क्या है, G01 X50 Z0। अभी हम लोग जो यहाँ पे जो अपने को जो डायमेंशन को कट करने का रहता है, अभी आप यहाँ पे बोलोगे कि यहाँ से यहाँ तो 25 mm ही है, लेकिन हम लोग जो एब्सोल्यूट प्रोग्रामिंग में जो मेंशन करते हैं तो क्या होता है, ये पूरा डायमीटर यूज करते हैं हम। तो ये क्या हो गया, सेवेंथ वाला ब्लॉक G01 X50 Z0 पे ही, और X50 यहाँ से यहाँ तक कट हो गया,
ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट G01 उसमें क्या है, x50 है और z -25। अभी ये z मेरा ये साइड में पॉजिटिव है और यहाँ पे जाएगा तो नेगेटिव में जाएगा, तो यहाँ से यहाँ जाने का उसको, तो यहाँ से यहाँ तो 30 है, 30 माइनस ये जो 5 का रेडियस है वो 5 का रेडियस माइनस किया तो ये बचता है 25। तो वो क्या हो गया, x मेरा 50 पे ही है और y 25 पे गया। अभी हमारा नेक्स्ट ब्लॉक जो है वो 9 नंबर का ब्लॉक है। उसमें क्या दिया है, G02 x60 z -30 और r 5 दिया है। अभी आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ से यहाँ तो लीनियर कट करते हुए जा रहा था अपना टूल और आगे उसको सर्कुलर मोशन में कट करने का है, और यहाँ पे जो है वो ड्वेलिंग ऑपरेशन हो रहा है। ठीक है, तो उसके लिए क्या है, रेडियस 5 है और z 30 -30। अभी ये पॉइंट पे आ गया, ये उसका एंड पॉइंट है, एंड पॉइंट पे कितना है, -30 है। और अभी अपना नेक्स्ट जो ब्लॉक है वो 10 नंबर का ब्लॉक है। 10 नंबर ब्लॉक में क्या है, G01 x60 z -60। अभी आप ये देखोगे कि यहाँ पे ये जो डायमीटर दिया है वो 60 डायमीटर दिया है, और यहाँ पे जो है ये 30 + 30 60, मतलब z जो है z -60 हो रहा है और y अपना x अपना 60 हो रहा है। तो ये हो गया। तो उसके बाद में नेक्स्ट ब्लॉक है 11 नंबर का ब्लॉक। उसमें क्या है, G01 x100 z -80। अभी ये देखो यहाँ पे क्या है, z -80 है, z -80 मतलब 30 + 30 + 60 + 20 -80। ये कितना हुआ, ये -80 हो गया और ये 100, और ये जो डायमीटर है ये डायमीटर कितना है, 100 दिया है। अभी मतलब अभी मेरा ऑब्जेक्ट ये पॉइंट पे आ गया यहाँ पे। ठीक है, अभी उसके बाद में क्या है, 12 नंबर का ब्लॉक। 12 नंबर के ब्लॉक में मतलब क्या होगा, अभी मेरा पूरा ऑपरेशन हो गया। मुझे ना वो ऑब्जेक्ट अपना जो टूल है, टूल को साइड में हटाने का है। तो उसके लिए मैं पोजिशनिंग करूंगा, G00 से पोजिशनिंग करते हैं हम। एक पोजिशनिंग हो गया x110, ये जो x है वो x110 है और z0। मतलब अभी यहाँ पे तो जो अपना टूल पहले ये पोजीशन पे था वो ये पोजीशन पे गया, यहाँ से यहाँ गया। तो उसके बाद में नेक्स्ट जो पोजीशन है, अभी यहाँ पे हमारा पूरा ऑब्जेक्ट रेडी हो गया। तो उसके बाद में अभी नेक्स्ट ब्लॉक जो आता है M09 मतलब यहाँ पे जो कूलेंट चालू किया था वो कूलेंट यहाँ पे बंद कर दिया। उसके बाद में M05 जो अपना ऑब्जेक्ट घूम रहा था वो ऑब्जेक्ट को रुका दिया, मतलब स्पिंडल ऑफ कर दिया। और उसके बाद में M30 पूरा प्रोग्राम एंड कर दिया, प्रोग्राम स्टॉप कर दिया। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। थैंक यू फॉर द वॉचिंग द वीडियोस। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें।